डॉग वर्सेस कैट, जहाँ पूरी दुनिया भर में 500 से 600 मिलियन बिल्लियां पाई जाती हैं, वहीं 800 से 1 बिलियन कुत्ते मौजूद हैं। बिल्लियां 12 से 18 साल तक जिंदा रह सकती हैं, वहीं कुत्ता 10 से 13 साल तक जिंदा रह सकता है। पूरे दुनिया भर में 40 प्रकार की बिल्लियां पाई जाती हैं, जबकि पूरे दुनिया भर में 360 प्रकार की पाई जाती हैं। अगर आप डॉग को पालते हैं तो आपका घर चोरों से सुरक्षित रहेगा। इसके साथ साथ डॉग कैट से ज्यादा ताकतवर होते हैं और डॉग कैट से ज्यादा पाला जाता है। तो आपके घर में कैट है या बिल्ली, कमेंट करके जरूर बताएं। और वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले।